बेटा, जब सिर दर्द या सर्दी खांसी हो तो परेशान होने की जरूरत नहीं। प्रकृति ने हमें देसी नुस्खों के रूप में इलाज दिया है। देखो, ये हल्दी, अदरक, तुलसी और शहद। हल्दी वाला दूध दिन में एक बार पियो। ये सिर दर्द में आराम देता है और शरीर में सूजन कम करता है। अदरक के रस में शहद मिलाकर दिन में 2 बार लेना फायदेमंद है। इससे खांसी और जुकाम जल्दी ठीक होता है। तुलसी के कुछ पत्ते चबा लो या तुलसी की चाय पी लो। ये बलगम को साफ करता है और गले की खराश भी मिटाता है। बात तो सही है।